ये एलजी का फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। इसमें दिक्कत आ रही है कि जब मशीन चलता है तो स्पीड में नहीं चलता और आवाज़ करता है। देखिए क्या दिक्कत है। डोर खोलेंगे और ये जो ड्रम है, ड्रम घुमाने पे ना लगता है कि जाम चल रहा है, फंस रहा है। इसको खोल के देखना पड़ेगा आखिर है दिक्कत क्या। इसको जब खोलेंगे तो पता चलेगा कि इसमें दिक्कत क्या आ रहा है। तो बैक साइड का नट खोल के ढक्कन हटाएंगे, ये पत्थर हटाना पड़ेगा, यानी पूरा बॉडी इसका खोल के हटाना पड़ेगा, तब जाके वो दिखेगा कि क्या दिक्कत है इसमें। इसका बॉडी खोल दिए हैं, देखिए इसको, ये पीछे का मेन मोटर है, ये खोल के हटाना पड़ेगा। हीटर का जैक सब हटाना पड़ेगा। अभी जो हम खोल रहे हैं थर्मिस्टर का है, ये नट खोलना पड़ेगा तो ये खुलेगा। ये खोलने के बाद नट तो ये खुल ही नहीं रहा था, पूरा एकदम जाम हो गया था नट, लग रहा था ये खुलेगा नहीं, लेकिन बहुत मुश्किल से नट खुला। खुलने के बाद ये देखिए ड्रेन मोटर है नीचे में लगा हुआ है, और देखिए मशीन पूरा खुल गया है। किस तरह का दिखता है देखिए। पीसी भी खोल लिए, इसका इनलेट वाल्व सब हटा दिए, डिटर्जेंट बॉक्स हटा दिए, ये सब खोलने। ये पत्थर भी ये देखिए खुल रहा है, पत्थर भी हटाना पड़ेगा। उसके बाद शॉकर का दोनों साइड लॉक रहता है, वो हटाना पड़ता है। यहाँ पे दोनों साइड में नीचे में लॉक है, उसको हटाना पड़ेगा। उसके बाद बॉडी को पूरा खोल के देखना पड़ेगा। देखिए साइड से है ना कटा हुआ, क्योंकि ड्रम है ना आगे अंदर का जो स्टार्ट रहता है वो टूट गया है, आगे झुक गया है, इसलिए मशीन बॉडी में टकराते टकराते वो पूरा। देखिए जब ये खोले हैं तो देखिए उसका ये चारों साइड नट लगा रहता है, वो खोलना पड़ेगा। खोलने के बाद तब देखना पड़ेगा कि आखिर सही में वही स्टार्ट टूटा हुआ है या कोई दूसरा दिक्कत है। पूरा नट इसमें का खुल गया है। अब इसको, ये बॉडी है वॉशिंग मशीन का बेस जो होता है। देखिए जब खोलने हैं तो पता चला ये पूरा कटा हुआ, बहुत ज़्यादा कटा हुआ है। अब देखते हैं क्या करना होगा। इसका जो स्टार है ये टूटा हुआ है, तीनों साइड से टूटा हुआ है, तो इसमें स्टार चेंज करना पड़ेगा। और एमसील मारने से ये प्लास्टिक बॉडी जो कटा हुआ है उस हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर पूरा इसका चेंज करना पड़ेगा। आगे का जो प्लास्टिक पार्ट है वो वाला, ऐसे एमसील मार देंगे तो भी बढ़िया से अगर मार दिया जाए तो पानी लीकेज नहीं होगा। नहीं तो अगर एमसील से चिपकेगा तो ये ड्रम जो देख रहे हैं आगे का, इसमें प्लास्टिक पार्ट आगे और पीछे दो साइड में रहता है, तो दोनों अगर आगे का सिर्फ चेंज करेंगे तो 4-5 हज़ार रुपया इसका लग जाएगा, और स्टार जो है उसका